एक स्पॉट है, देख सकते हैं। पार्किंग लॉट है, आप देख सकते हैं। आपको गाड़ी आती है तो आप यहाँ पार्क कर सकते हो। कुछ सड़क में चाल तो स्टार्ट होते हैं। आगे रेलवे स्टेशन है, तो आपको रेलवे स्टेशन के पास भी लेके चलना। बीच में ये बंदे मिले, कर चुके हैं माथेरन। अभी मेरे साथ एक गुजरात के दोस्त है, सब लोग देख सकते हैं। अभी हम बढ़ेंगे और आगे मेरे दोस्त लोग चढ़ रहे हैं अभी आगे। दोस्त लोग इधर देखो, चलो और आगे बढ़ते हैं। अभी आगे आए हम और आगे बढ़ेंगे, एक एक पॉइंट दिखाएंगे आपको। मार्केट में आप अपने मार्केट छोड़ा भी आएंगे अपन गार्डन में। गार्डन है, हम जा रहे शॉर्लेट लेक पॉइंट। और आगे जाएंगे, घूमता हुआ रास्ता है यहाँ से, ऐसा घूम घूम के जाना पड़ेगा। अभी जाएंगे शार्लेट लेक पॉइंट, तो चलो आगे और चलते हैं। और आगे आ गए, अभी शार्लेट पॉइंट जाना है। यहाँ जाएंगे मधु हाउस, तो देख सकते हो मधु हाउस एकदम बढ़िया यहाँ का। अंदर मध्य हाउस के अंदर एकदम प्रॉपर देख सकते हैं कैसा व्यू है, देख सकते हैं। बढ़ते अभी आगे, अब हम जाएंगे लेक पॉइंट से। हवा भी बहुत है यहाँ पर। अभी जाएंगे हम लेक पॉइंट, नीचे चलते हैं यहाँ से लेक पॉइंट।
दोस्त है, बढ़ रहे आगे आगे। पॉइंट का व्यू दिखाऊंगा आपको, मैं अभी देख सकते प्रॉपर व्यू दिखा दो। देख सकते हैं ये पॉइंट है। तो ये मेरा लास्ट पॉइंट है, यहाँ से मैं आपको दिखाता हूँ। इको पॉइंट पे जा रहे हैं हम लोग अभी। मैं ज़्यादा घूमने वाला तो नहीं, लास्ट इको पॉइंट देखूंगा और निकल जाऊँगा। ये गुजरात के मेरे वही दोस्त लोग हैं जो अभी आगे आगे चल रहे हैं। इधर आ गया था इको पॉइंट। हवा बहुत है, हवा है कि हिसाब से बढ़ती है। पूरा व्यू दिखा था आपको मैं यहाँ से जाके इधर से।